हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल ऑनलाइन लर्निंग वेबसाइट। हम लोग बात कर रहे हैं आज रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग डॉक्टर साधु सिंह के द्वारा उमेश पब्लिकेशन द्वारा लिखित बुक के बारे में। आइए बात करते हैं इस बुक के कंटेंट के बारे में। कंटेंट में आता है पहला इंट्रोडक्शन टू रेफ्रिजरेशन, जिसमें इंट्रोडक्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, मेथड्स ऑफ रेफ्रिजरेशन के बारे में बताया गया, वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम, इजेक्टर कंप्रेशन सिस्टम, इलेक्ट्रोलक्स रेफ्रिजरेशन सिस्टम, सोलर रेफ्रिजरेशन, थर्मो इलेक्ट्रिक रेफ्रिजरेशन, वोर्टेक्स ट्यूब रेफ्रिजरेशन एंड सो ऑन। आगे हम लोग बात करते हैं इसमें तो एयर रेफ्रिजरेशन साइकिल हो गया। फिर आपका आता है वेपर कंप्रेशन साइकिल सिस्टम, वेपर कंप्रेशन सिस्टम। फिर देन आता है आपका वेपर ऑब्जर्वेशन सिस्टम, जिसमें वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ वेपर रेफ्रिजरेशन सिस्टम, एडवांटेज ऑफ वेपर एब्जॉर्प्शन सिस्टम और वेपर कंप्रेशन सिस्टम एंड आपका टेम्परेचर कंसंट्रेशन डायग्राम। फिर आपका आता है रेफ्रिजरेंट, क्लासिफिकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट, डिजाइनेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट, एप्लीकेशन ऑफ रेफ्रिजरेंट। फिर आपका आता है एयर कंडीशनिंग, जिसमें प्रिंसिपल ऑफ साइकोमेट्रिक रिलेशन, फिर सेंसिबल हीट एंड सो ऑन। फिर आपका आता है रेफ्रिजरेशन इक्विपमेंट एंड एप्लीकेशन। फिर देन आता है आपका एवोपरेटर, आइस प्लांट, कोल्ड स्टोरेज, वाटर कूलर्स एंड सो ऑन। तो दोस्तों ये था हमारा रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशन डॉक्टर साधु सिंह के द्वारा लिखित बुक उमेश पब्लिकेशन की। थैंक्स फॉर वॉचिंग, शेयरिंग।